हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आज है संडे का दिन। मैं बना रही हूँ अपने हस्बैंड के लिए ब्रेकफास्ट। मैं बना रही हूँ चीज़ ऑमलेट और आज मैं आपको चीज़ ऑमलेट की बड़ी ज़बरदस्त टिप देने वाली हूँ, तो व्लॉग को पूरा ज़रूर देखिएगा। इससे जो है वो चीज़ ऑमलेट आपको बिल्कुल जो है पिज़्ज़ा वाला टेस्ट देगा। चीज़ ऑमलेट में मैंने थोड़ी सी वेजेस ऐड की हैं, टमाटर हैं और इसमें शिमला मिर्च डाली है, छोटे छोटे कट करके मैंने प्याज डाले हैं और इतना ज़्यादा जो है वो कुछ नहीं डाला। और थोड़ी सी मैं इसमें ब्लैक पेपर और सॉल्ट ऐड करूँगी, बस इसके अलावा और कुछ नहीं ऐड करूँगी। ऑमलेट को पहले मैंने हल्की आंच पे जो है वो तवे पे पकाया है और पकाने के बाद मैंने इसको 2 मिनट लगा के ओवन में रखना है। जब आप इसको ओवन में रखेंगे तो चीज़ भी अच्छी तरह मेल्ट हो जाएगी और आपका ऑमलेट फ्लफ़ी सा हो जाएगा और पिज़्ज़े वाला टेस्ट देगा। तो ये देखिए, नाश्ता मेरा रेडी है, पराठे भी रेडी हैं, साथ जो है वो चाय रेडी है। बच्चे भी जो हैं माशाल्लाह से तैयार हो गए हैं। अज़लान की जो रोज़ की फरमाइश है चॉकलेट खाने की, तो बस जब उसको चॉकलेट मिल जाती है तो देखें उसकी खुशी की इंतहा नहीं रहती। इसे सिर्फ डेयरी मिल्क की पसंद आती है और कोई चॉकलेट नहीं खाता। कोशिश करती हूँ ये भी ना दूँ, लेकिन जब रोज़ ज़िद करता है तो फिर बस मेरा दिल पिघल जाता है। जुहान के हाथ में मैंने अभी इसलिए नहीं पकड़ाई क्योंकि फिर अभी ये सारे कपड़े गंदे कर लेगा और अपना फेस भी ख़राब कर लेगा, तो अब मैं इसको खुद ही इसके मुँह में थोड़ी थोड़ी करके डालूँगी। देखें माशाल्लाह अपने भाई से कह रहा है कि मुझे चॉकलेट दो। अब देखें अज़लान इसे देता है कि नहीं देता। हाय मैं सदके जाऊं, माशाल्लाह कितनी हसरत से उसकी तरफ देख रहा है। अज़लान को तो बस कोई चीज़ मिल जाए, उसने जल्दी किसी को नहीं देनी होती। तो अब मैं उसे कह रही हूँ कि अपने भाई को दो या मुझे थोड़ी सी तोड़ के दो, मैं उसके मुँह में डालूँ। चलें जी, माशाल्लाह आपने खुद ही इसको दे दिया है। माशाल्लाह भाइयों में ऐसे ही प्यार है, बड़े होके भी आपस में इसी तरह प्यार रखें। माँ बाप की तो बस यही ख्वाहिश है, मिलजुल के रहें और खुश रहें। अल्लाह ताला सब बहन भाइयों को आपस में खुश रखें, आपस में मिलते जुलते रहें। यहाँ मैं जो अज़लान को कह रही थी कि जो रैपर है वो डस्टबिन में फेंक के आओ, तो माशाल्लाह बात मान लेता है। लेकिन ये कभी कभी ज़िद भी करता है, हर दफ़ा भी नहीं मानता। लेकिन ये देखें माशाल्लाह खुद ही जो है वो डस्टबिन में जाके फेंक रहा है। बच्चों को इस तरह की जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ना साथ साथ ही सिखाते रहना चाहिए, आगे यही चीज़ें काम आती हैं और ये हमें माँ बाप की फिर हेल्प भी करते हैं, वरना तो बात ही नहीं मानेंगे जल्दी। ये है जी एक सिंपल से कहवे की रेसिपी जो मैं बच्चों को रोज़ सर्दी में देती हूँ, क्योंकि सर्दी में जो है वो फ्लू बच्चों को लगा ही रहता है। तो मेडिसिन और एंटीबायोटिक दे दे के मैं तो थक जाती हूँ, क्योंकि फिर एंटीबायोटिक भी रेजिस्ट कर जाती हैं, आप कितनी क्लासेस चेंज करेंगे। तो ये जो है वो बच्चों के लिए अच्छी चीज़ है। तो देखें अब मैं इसको प्रिपेयर कर रही हूँ। ये मैंने ली थी थोड़ी सी दालचीनी, थोड़ी सी कलौंजी, मेथरे और अलसी, और साथ ही मैंने इसमें डाली थी इलायची। तो ये देखें, इसको 2-3 बॉईल आने दें। थोड़ा सा पानी लें, जितना आपने बनाना है उसके अकॉर्डिंग इसमें थोड़ी थोड़ी चीज़ें ऐड करें। मैं किसी मेजरमेंट से तो ऐड नहीं करती, अपनी मर्ज़ी से ही जितना मुझे चाहिए मैं उतना ऐड कर लेती हूँ, क्योंकि मैं बच्चों को 3 टाइम देती हूँ। तो एक दिन वैसे जब मैं सुबह बना लेती हूँ तो वही मैं थोड़ा थोड़ा करके बच्चों को पूरा दिन देती रहती हूँ। तो कोशिश करें बच्चों को रोज़ ये दें, ताकि बच्चे जो है वो सर्दी से बचे रहें, क्योंकि सर्दियों में बच्चों को ठंड लगने का बड़ा ख़तरा रहता है। हालांकि इस कहवे का टेस्ट तो एक नॉर्मल पानी की तरह होता है, थोड़ा सा ही टेस्ट डिफरेंस आता है, लेकिन फिर भी बच्चे पीने में इतनी ज़िद करते हैं तो मैं इनको वो भी मेडिसिन की तरह ही चम्मच में डाल के देती हूँ। लेकिन ये है कि चलो मेडिसिन की बजाय आप एक हेल्दी वर्जन आप दे रहे हैं चीज़ों का, जो बच्चों के लिए वैसे भी फ़ायदेमंद हैं और जो है इससे फ्लू भी जल्दी ठीक हो जाता है। तो आप भी दे के देखें अपने बच्चों को, इंशाल्लाह इससे आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। आप इसे छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, 1/2 टेबल स्पून आप जो है वो 3 टाइम दें बच्चों को, तो इंशाल्लाह आपको मेडिसिन देने की फिर ज़रूरत नहीं होगी। रात को आज मूड था बाइट से खाने का, तो आज नंद भी आई हुई थी तो सोचा रेशमी कबाब मंगवाते हैं। मुझे इनका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। ये ऊपर इन्होंने जो है वो चीज़ ऐड की हुई है, तो जब भी मुझे बाइट से खाने का दिल करता है तो मैं ये ही मोस्टली मंगवाती हूँ, कबाब और तिक्के शिक्के इस तरह की चीज़ें। ये मैं हस्बैंड को साथ साथ सर्व कर रही हूँ। तो होप सो कि आपको मेरा आज का व्लॉग भी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट व्लॉग तक दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।